आज हम जानेंगे ज्ञान बिंदु का जो 3rd एडिशन है। आप लोग को थंबनेल देख के पता चल गया होगा, तो जिसमें कि हम लोग पहला सेट करने वाले हैं। ओके, आप लोग कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा, समझते हैं ध्यान से। पहला क्वेश्चन है कीव। कीव किसकी राजधानी है? तो यूक्रेन की राजधानी है। और कीव की मुद्रा बोलेंगे तो रिवेनिया। रिवेनिया जो है इसकी मुद्रा हो जाते हैं। ओके, आगे देखते हैं। आगे है प्रमुख देश के राजधानी और मुद्रा। स्विट्जरलैंड की राजधानी बोलेंगे तो इसकी राजधानी बर्न है, मुद्रा बोलेंगे तो फ्रैंक हो जाएगा। स्वीडन की राजधानी तो स्टॉकहोम और मुद्रा बोलेंगे तो कोरोना। ओके, स्पेन की राजधानी मैड्रिड है और मुद्रा बोलेंगे तो पेसेटा। रोमानिया की राजधानी कहाँ है? तो बुखारेस्ट है और मुद्रा बोलेंगे तो ल्यू। हंगरी की राजधानी कहाँ है? तो बुडापेस्ट और मुद्रा क्या है? तो फ्लोरिंट। मुद्रा क्या है? फ्लोरिंट है। आप लोग ध्यान से समझिएगा क्या क्या बोले। स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न, मुद्रा फ्रैंक। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम, मुद्रा कोरोना। स्पेन की राजधानी मैड्रिड, मुद्रा पेसेटा। रोमानिया की राजधानी बुखारेस्ट, मुद्रा बोलेगा तो ल्यू। हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट और मुद्रा बोलेगा तो फ्लोरिंट। ओके, देन आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन क्या है? 2 नंबर क्वेश्चन बोला गया है कि 1857 के विद्रोह के दौरान जो है जगदीशपुर में इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? तो जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि जगदीशपुर से वीर कुंवर सिंह नेतृत्व कर रहे थे। और ये जो है 1857 के विद्रोह के दौरान जो है जगदीशपुर में इसका नेतृत्व वीर कुंवर सिंह के द्वारा किया जा रहा था, जो कि आरा के पास जगदीशपुर में के एक तबाह और असंतुष्ट जमींदार थे। ठीक है, कहने का अर्थ ये हो गया कि जब जगदीशपुर से ये नेतृत्व कर रहे थे ना, तो अंग्रेज लोग बोला कि आप जो है ज़मींदार आपको छोड़नी पड़ेगी, जिस वजह से वीर कुंवर सिंह ने आरा से नेतृत्व किया और अंग्रेज़ों को से 1857 क्रांति में भाग लिया। आगे, स्पष्ट आकाश नीला दिखाई देता है, क्यों देता है? तो बैगनी और नीला प्रकाश अन्य सभी रंगों के प्रकाश की तुलना में वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकर्णित होती है। ओके, देन आगे देखते हैं डिस्क्रिप्शन में क्या बोला गया है। डिस्क्रिप्टिव में देखते हैं, क्वेश्चन बोला गया है स्पष्ट जो है आकाश नीला दिखाई देता है क्योंकि बैगनी और नीला प्रकाश अन्य सभी रंगों की प्रकाश की तुलना में वायुमंडल द्वारा अधिक प्रकर्णित होते हैं। ओके, अधिक प्रकर्णित होते हैं, इस वजह से वो दिखाई देते हैं। बाकी कुछ खास चीज़ दिया नहीं गया है, इसलिए हम आगे बढ़ते हैं। आगे बोला गया है हिमालय भालू तथा विशाल पांडा किन जातियों का उदाहरण है? तो ये जो है सुमेध जातियां का उदाहरण है। ओके, देन आगे देखते हैं। आयुष्यन आंकड़ा के अनुसार जो है हिमालय भालू तथा विशाल पांडा सुमेध जातियों का उदाहरण है। ओके, देन किसके अनुसार? तो आयुष्यन के अनुसार। ओके, आगे देखते हैं। आगे क्या है? आगे है 5 नंबर क्वेश्चन। भारत की सबसे बड़ी नमक पानी की झील कौन सी है? तो चिल्का झील है। ठीक है, आप लोग को लग रहा होगा कि हम छोड़ के आगे बढ़ रहे हैं। देखिए, हम वही क्वेश्चन करेंगे जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ओके, सेट क्योंकि बहुत ज़्यादा है, सेट तो ज़्यादा है नहीं लेकिन क्वेश्चन ज़्यादा है, तो उसको जो है दरोगा के एग्ज़ाम आते आते ख़त्म करना है। ओके, तो आप लोग थोड़ा कोऑपरेट करिएगा। देखिए क्या बोला गया, भारत की सबसे बड़ी नमक पानी की जो झील है वो चिल्का झील है। यह उत्तरी सरकार तट उड़ीसा में अवस्थित भारत की सबसे बड़ी लैगून एवं खारे पानी की झील है। यह रामसर आर्द्र भूमि के सूची के अंतर्गत शामिल है। और सांबर झील जो है ये राजस्थान की भारत की सबसे बड़ी अंतःस्थलीय नमक की झील है। ठीक है, जो कि सर्वाधिक लवणता वाली झील है। सर्वाधिक लवणता वाली झील बोलेगा तो राजस्थान का हो जाएगा। ठीक है, सांभर झील जो कि अंतःस्थलीय नमक की झील है। आगे देखते हैं 6 नंबर क्वेश्चन क्या बोला गया है। सोलर सेल बने होते हैं। सोलर सेल किसके बने होते हैं? तो अर्धचालक के बने होते हैं सोलर सेल। ओके, आप समझते हैं ध्यान से कि क्या क्या चीज़ बोली गई है। देखिए, सोलर सेल अर्धचालक के बने होते हैं। सोलर सेल में मूल रूप से ऐसी पीएन संधि होती है जो सौर विकिरण आपतित होने पर विद्युत वाहक बल उत्पन्न होते हैं। इनको बनाने के लिए जो है
सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि आप लोग जानते हैं अर्धचालक में सिलिकॉन आते हैं, तो सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। ओके देन आगे देखते हैं। सौर सेल के एक पीएन जंक्शन डायोड है जो सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। ठीक है, तो आपसे क्वेश्चन भी पूछेगा सौर सेल का रूपांतरण रूप क्या है, तो विद्युत ऊर्जा को, ठीक है, विद्युत ऊर्जा मतलब सौर ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। ठीक है, और यह प्रकाश जो है विद्युत प्रभाव के सिद्धांत पे कार्य करता है। ओके, प्रकाश एक प्रत्येक आवेशित प्रोटॉन एक इलेक्ट्रॉन एक छिद्र होल उत्पन्न करता है। वास्तव में संयोजकता का एक इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन ऊर्जा प्राप्त कर चालन पट्टी, क्या बोला गया है, चालन पट्टी में पहुंच जाती है जिससे संयोजकता पट्टी कहा जाता है, जिसे संयोजकता में एक छिद्र होल उत्पन्न होता है। इस प्रक्रिया में उत्पन्न विद्युत क्षेत्र इलेक्ट्रॉन को एन क्षेत्र की ओर, पी छिद्र होल को पी क्षेत्र की ओर ले जाता है। अंतर जंक्शन में दोनों सतहों पर विपरीत आवेश उत्पन्न होते हैं। उन सतहों के बीच आवेश प्रवाह विद्युत बल स्थापित हो जाता है। ठीक है, और विद्युत वाहक बल बाह्य परिपथ में विद्युत धारा स्थापित करता है। ऐसे जिनकी विद्युत चालकता चालक एवं अचालक पदार्थों के बीच होती है और अर्धचालक कहलाते हैं। कहने का अर्थ ये हो गया कि ये अर्धचालक का डिफिनेशन दिया है यहाँ पर या, ठीक है, जिस मतलब कि दोनों गुण पाए जाते हों। ठीक है, मतलब चालक और अचालक के दोनों गुण पाए जाते हैं, उसे बोलते हैं अचालक, जैसे सिलिकॉन। ओके, यही सब बात बोला गया है, बाकी कुछ है नहीं। आगे देखते हैं 7 नंबर। द्वितीय विश्व युद्ध में ध्रुवीय राष्ट्रों में निम्न में से कौन सा देश शामिल नहीं था। तो दूसरा विश्व युद्ध जो हुआ था इसमें कौन सा देश शामिल नहीं था, तो वो जो है ब्रिटेन शामिल नहीं था। कौन शामिल नहीं था, तो ब्रिटेन शामिल नहीं था। 7 नंबर क्वेश्चन है, ध्रुवीय राष्ट्रों में क्या शामिल नहीं था, ब्रिटेन शामिल नहीं था। आगे देखते हैं डिस्क्रिप्टिव में क्या बोला गया है। देखिए क्या बोला गया है, द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन ध्रुवीय राष्ट्र में शामिल नहीं था। ठीक है, सितंबर 1939 में जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया। दूसरा विश्व युद्ध हुआ था 1 सितंबर 1939 ईस्वी में, जिसमें कि जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया था। इसके साथ जो है दूसरा विश्व युद्ध की शुरुआत हुई और ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस और अमेरिका के सहयोग से यूरोपीय देशों का जो गुट बना वह मित्र राष्ट्र के नाम से प्रसिद्ध हुआ था। ठीक है, कहने का अर्थ ये हो गया कि ग्रेट ब्रिटेन, फ्रांस, अमेरिका के सहयोग से यूरोपीय देशों का जो गुट बना था वह क्या कहलाया, तो वह मित्र राष्ट्र का नाम से प्रसिद्ध कहलाया। ठीक है, और ध्रुवीय राष्ट्र में शामिल देश कौन कौन थे, तो जर्मनी, जापान, इटली इत्यादि थे। ओके, 8 नंबर देखते हैं। 8 नंबर क्वेश्चन क्या बोला गया है, निम्नलिखित देशांतर में से कौन सा भारतीय मानक समय के संदर्भ में के रूप में माना जाता है। ठीक है, तो 82 डिग्री पूर्वी देशांतर। ओके, अब देखते हैं आगे कि क्या क्या बात बोली गई है। देखिए 82 डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को भारतीय मानक समय निर्धारण हेतु मानक या मोत्र माना गया है। ठीक है, जो कि उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर कुछ क्षेत्रों में से इलाहाबाद के नैनी को भी बताया गया है। ओके, इससे होके गुजरती है। भारत में मानक समय में 5 राज्य से होके गुजरता है। कहने का अर्थ ये हो गया 82 डिग्री जो मानक समय रेखा है ना, ये 5 राज्यों से होके गुजरता है। और 5 राज्य कौन कौन है, तो उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश। ठीक है, अगर आप ऐसे याद नहीं रख सकते हैं तो आप ट्रिक के माध्यम से याद रख सकते हैं। ट्रिक क्या है मेरा, यू को माँ। ठीक है, यू से उत्तर प्रदेश, सी से छत्तीसगढ़, ओ से उड़ीसा, एम से मध्य प्रदेश, ए से आंध्र प्रदेश। ठीक है, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। आगे देखते हैं, आगे 9 नंबर क्वेश्चन क्या बोला गया है, वर्ध वागम शब्द कौन सा संधि विच्छेद इनमें सही है। तो इसमें बोला गया है, इसका आंसर हो जाएगा बधु प्लस आगम, बध आगम। ठीक है, ये हिंदी का क्वेश्चन है तो आप ऐसे बता सकते हैं। थोड़ा सा देख लेते हैं क्या क्या बात बोली गई है। 2 शब्दों के मेल से जो विकार उत्पन्न होते हैं ना उसे संधि कहते हैं। 2 शब्दों से मिलकर विकार जो उत्पन्न होते हैं, ठीक
ठीक है, उसे क्या कहते हैं, संधि कहते हैं। और संधि कितने प्रकार के होते हैं, तो वो 3 प्रकार के होते हैं। एक होते हैं स्वर संधि, एक होते हैं व्यंजन संधि, एक होते हैं विसर्ग संधि। ठीक है, तो आप ऐसे करके याद रख सकते हैं। आगे देखते हैं, प्रश्नानुसार बधु आगम शब्द का संधि विच्छेद बधु प्लस आगम होगा। ठीक है, बध आगम में यन संधि का उदाहरण स्वर संधि के कुल 5 प्रकार होते हैं। और वो 5 प्रकार कौन कौन है, तो वृद्धि स्वर संधि, दीर्घ स्वर संधि, गुण स्वर संधि, यन स्वर संधि और अयादि स्वर संधि, ये सब हैं। ओके देन आगे देखते हैं। आगे है यन संधि का उदाहरण कौन कौन है, तो जैसे कि अति, अति जोर अधिक, तो अत्यधिक। ठीक है, ये यन संधि का उदाहरण है। इति जोर आदि, इत्यादि। ओके ओके, सु जोर आगत, तो स्वागत। 4 नंबर बोला गया है सु प्लस अक्ष, सुवक्ष। 5 नंबर है ऊपरी प्लस उक्त, तो उपयुक्त। ओके देन इस तरह से आप याद रख सकते हैं। ओके, और क्या बोला गया है, यन संधि जब किसी शब्द के अंतिम वर्ण में ई उ और री के बाद कोई अन्य स्वर आए तो विकार स्वरूप ई उ के जगह कर्मशः यो वो रो हो जाता है। जैसे कि बधु, बधु में उ है प्लस आ में आ है और वाह है, तो क्या हो गया, वधुवागम। ठीक है, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। ठीक है, आप लोग को अगर ये सब चीज़ पढ़ने का मन नहीं भी करता है तो भी पढ़िए, क्योंकि एग्ज़ाम में इस तरह से क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, उसमें कन्फ्यूज नहीं होइएगा। जैसे सु प्लस अक्ष, स्वक्ष हो गया, इति जोर आदि, इत्यादि हो गया, पितृ जोर इच्छा, तो प्रतीक्षा। ठीक है, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। आगे देखते हैं, आगे मैथ के कुछ सवाल हैं, तो इसे तो आप बनाना पड़ेगा। 11 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए, भारत में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लगाया गया था। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा 1968 में। ठीक है, बिहार में पहली बार जो राष्ट्रपति शासन लगाया गया था, ये लगाया गया था 1968 में। ओके, आप समझते हैं ध्यान से। बिहार में पहली बार राष्ट्रपति शासन जो लगाया गया था 29 जून 1968 के द्वारा लगाया गया था, मतलब 1968 में लगाया गया था। ठीक है, जो 26 जनवरी 1969 ईस्वी तक रहा। उस समय बिहार के मुख्यमंत्री भोला प्रसाद शास्त्री थे। ठीक है, भोला प्रसाद शास्त्री थे। तो आपसे क्वेश्चन ऐसे भी घुमा के पूछ सकता है कि पहली बार जो राष्ट्रपति शासन लगा था बिहार में, उस समय बिहार के मुख्यमंत्री कौन थे, तो भोला प्रसाद शास्त्री थे। ठीक है, आगे देखते हैं। उस समय अगर राष्ट्रपति बोलेंगे तो जाकिर हुसैन थे। ठीक है, और जाकिर हुसैन 3रे नंबर के राष्ट्रपति थे। और जाकिर हुसैन को भारत रत्न बोलेगा तो 1963 में इसको भारत रत्न भी मिला था। बिहार के राज्यपाल बोल दिया तो नित्यानंद कानूंगो थे। ठीक है, और बिहार में अब तक कुल 8 बार राष्ट्रपति शासन लगा हुआ है। ठीक है, अंतिम बार अगर बोलेंगे तो राष्ट्रपति शासन 7 मार्च 2005 से 24 नवंबर 2005 ईस्वी तक लगा हुआ था। ओके, लगा था। 12 नंबर देखते हैं। प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन विकास से संबंधित है। किससे संबंधित है, तो आदिवासी समूह से संबंधित है। ठीक है, पीवीटीजी। डिस्क्रिप्शन में देखते हैं, डिस्क्रिप्टिव में क्या बोला गया है। प्रधानमंत्री पीवीजीटी विकास मिशन आदिवासी समूह के अधिक सामाजिक विकास से संबंधित है। पीवीटीजी में फुल फॉर्म अगर बोल दिया तो पार्टिकुलर वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स। ठीक है, वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप्स हो जाते हैं। जनजातीय मामलों के मंत्रालय पीवीटीजी विकास की योजना लागू की गई थी, जिसमें कि उनके व्यापक समाज आर्थिक विकास के लिए 75 विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह को शामिल किया गया था। ओके देन आगे देखते हैं। योजना के प्रावधान के अनुसार 100% सहायता अनुदान उपलब्ध कराया जाता है। ठीक है, और 1973 में ढेबर आयोग ने आदिम जनजाति समूह पीटीजी को एक अलग श्रेणी के रूप में बनाया गया। ठीक है, बनाया गया जो जनजातीय समूह में कम विकसित हैं। 2006 में
भारत सरकार ने पीटीजी का नाम बदल कर क्या कर दिया, पीबीटीजी कर दिया गया। ओके, आगे देखते हैं। आगे क्वेश्चन है 13 नंबर। 13 नंबर क्वेश्चन क्या बोला गया है, भारतीय अंतरिक्ष नीति 2023 के अनुसार कौन सी संस्था अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी अनुसंधान विकास पर ध्यान केंद्रित करेगी? तो इसका आंसर हो जाएगा इसरो। ओके, अब इसरो के बारे में जानते हैं। देखिए, इसरो की अगर बात बोलेंगे, जिसे बोलते हैं भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान, इसरो द्वारा जो है अंतरिक्ष नीति 2023 को मंजूरी दी गई थी। ठीक है, यह नीति जो है अंतरिक्ष क्षेत्र में निजी क्षेत्र की भागीदारी को निजी क्षेत्र की भागीदारी को संस्थागत बनाने और इसरो के उन्नत अंतरिक्ष प्रौद्योगिकियों के अनुसंधान एवं विकास पर ध्यान केंद्रित करती है। इसरो के गठन की अगर बात बोलेंगे तो 15 अगस्त 1969 ईस्वी को हुआ था। इसका मुख्यालय कहाँ है, तो बेंगलुरु में है। इसका मुख्यालय बेंगलुरु में है। ओके देन, आगे देखते हैं। बास्केटबॉल के दौरान, मतलब बास्केटबॉल के मैदान को क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं कोर्ट। ओके, बास्केटबॉल के मैदान को कोर्ट कहा जाता है। इस खेल का आविष्कार जो है जेम्स स्मिथ ने 1891 ईस्वी में अमेरिका में किया था। ठीक है, और फीवा की स्थापना बोलेंगे तो 1932 में हुआ था। ओके, आगे देखते हैं। राज्यसभा 15 नंबर क्वेश्चन क्या बोला गया है कि राज्यसभा में कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? जैसे कि आप लोग को पता होगा कि राज्यसभा में जो है टोटल 12 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं और आर्टिकल 80 के 3 के तहत जो है राष्ट्रपति द्वारा जो है 12 सदस्य को मनोनीत किए जाते हैं। ओके, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। और राष्ट्रपति की चर्चा बोलेगा तो आर्टिकल 52। अब देखिए इसमें क्या बोला गया है नोट में। ऐसे व्यक्ति होते हैं जिन्हें कला, साहित्य, विज्ञान, समाज सेवा से संबंध में विशेष ज्ञान और वैवाहिक अनुभव हो, उसी के द्रव्यान को देखते हुए सदस्य को मनोनीत किया जाता है। ओके, आगे देखते हैं। विजयनगर साम्राज्य में अमरम शब्द का अर्थ क्या था? तो इसका होता है सैनिकों का अनुदान, सैनिकों को अनुदान। अब देखिए, विजयनगर साम्राज्य में अमरम शब्द का अर्थ होता है सैनिकों को दिया जाने वाला अनुदान। यह भूमि सबसे बड़ा भूखंड था। यह भूमि क्या था, तो सबसे बड़ा भूखंड था जो नायकों को प्रदान किया जाता था। ठीक है, किंतु भूमि पर नायकों का स्वामित्व नहीं होता था, बल्कि इससे होने वाले आय पर उनका विशेष अधिकार होता था। ओके, इस सेट में हम 25 क्वेश्चन करेंगे, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करेंगे, 25 क्वेश्चन लेके स्पीड में खींचने का प्रयास करेंगे। क्योंकि अगर एक बार वीडियो बना देते हैं तो हो सकता है कि लोग नहीं भी देखें, आप लोग नहीं भी देखें। ओके, तो थोड़ा थोड़ा करके बनाते हैं। राष्ट्रपति की सलाह से लोकसभा भंग कर सकता है। ठीक है, राष्ट्रपति डैश की सलाह से लोकसभा भंग कर सकता है। कहने का अर्थ हो गया किसके सलाह से जो है राष्ट्रपति लोकसभा भंग कर सकता है, तो प्रधानमंत्री की सलाह से। अब देखिए डिस्क्रिप्टिव में क्या बोला गया, राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह से लोकसभा भंग कर सकता है। राष्ट्रपति प्रधानमंत्री या मंत्रिपरिषद के सलाह पर लोकसभा को निश्चित अवधि से पहले भी भंग कर सकता है, आर्टिकल 85 के अंतर्गत। जैसे कि आप लोग को पता ही होगा कि लोकसभा भंग की चर्चा जो है ये 85 के तहत बोला गया है। ओके, 18 नंबर देखते हैं। प्रायद्वीपीय पठार की सर्वोच्च चोटी की अगर बात बोलेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा ए, अन्नामलाई। ठीक है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है, याद रखिएगा। अन्नामलाई जो है पर्वत चोटी, अन्नामलाई की जो अगर ऊंचाई की बात बोलेंगे तो 2695 मीटर प्रायद्वीपीय पठार एवं दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। कौन सी है, तो अन्नामलाई। आगे देखते हैं। मोती प्राप्त करने के लिए संवर्धन किया जाता है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा डी, ओएस्टर का संवर्धन किया जाता है। देखिए, मोती प्राप्त करने के लिए ओएस्टर का संवर्धन किया जाता है। ओएस्टर की दृष्टि से मन्नार की खाड़ी, स्वच्छ की खाड़ी एवं सौराष्ट्र समुद्री किनारा महत्वपूर्ण, इससे मोती प्राप्त किया जाता है। ठीक है, सौराष्ट्र की किनारा जो है कच्छ की खाड़ी, ठीक है,
कच्छ के खाड़ी, सौराष्ट्र समुद्री किनारा महत्वपूर्ण, इससे मोती प्राप्त किया जाता है इसके किनारे। ओके, और 20 नंबर देखिए क्वेश्चन क्या बोला गया है, मनुष्य नेत्र में पुतली के आकार का नियंत्रण होता है तो परितारिका के द्वारा। अब देख लेते हैं परितारिका क्या होता है। इसका तो हिंदी नाम है, इंग्लिश नाम होगा आइरिस। ओके, देखिए क्वेश्चन क्या बोला गया है, डिस्क्रिप्टिव में क्या बोला गया है कि मनुष्य नेत्र में पुतली के आकार का नियंत्रण परितारिका आइरिस के द्वारा होता है। कोर्निका के पीछे एक संरचना होती है जिसे परितारिका कहते हैं, और परितारिका गहरा पेशीय डायफ्राम होता है जो पुतली के आकार को नियंत्रित करता है। पुतली नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा को भी नियंत्रित करता है। ठीक है, आगे देख लेते हैं। मानव नेत्र एक कैमरे की भांति है जिसका लेंस एक निकाय एक प्रकाश सुग्राही पर्दे जिसे रेटिना दृष्टिपटल कहते हैं पर प्रतिबिंब बनाता है। ओके, प्रतिबिंब बनाता है। देखिए, प्रकाश एक पतली झिल्ली से होकर नेत्र में प्रवेश करता है। इस झिल्ली को कोर्निका या स्वच्छ मंडल कहते हैं। अभिनेत्र लेंस रेटिना पर किसी वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। क्या बोला गया है कि अभिनेत्र लेंस जो है रेटिना पर किसी वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब बनाता है। ओके, आगे देखते हैं। नेत्र गोलक की आकृति लगभग गोलाकार होती है। नेत्र गोलक की जो आकृति होती है गोलाकार होती है तथा इसका व्यास जो है 2.3 सेंटीमीटर होता है। नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश किरणों का अधिकांश अपवर्तन कोर्निका के बाहरी पृष्ठ पर होता है। स्रोत NCERT कक्षा अध्याय 11 पेज में ये सब बात दर्शाया गया है। ओके, यही बात बोला गया है। ओके, आगे देखते हैं। बाकी कुछ खास चीज़ दिया नहीं गया है। 21 नंबर देखते हैं। निम्न में से केंद्रीय प्रवृत्ति का कौन सा मान सभी अवलोकनों पर आधारित नहीं है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा गुणोत्तर मद। देखिए क्या बोला गया, निम्न केंद्रीय प्रवृत्ति गुणोत्तर मद मान सभी अवलोकनों पर आधारित नहीं है। अब देखिए डिस्क्रिप्टिव में क्या दिया गया है। देखिए, केंद्रीय प्रवृत्ति या औषधों के 5 सांख्यिकी माप हैं। ठीक है, और वो कौन कौन है, तो समानांतर मद, मध्यिका मद, बहुलक, हरात्मक मद, ज्यामितीय मद। ओके, 22 नंबर देखते हैं। अधिक अपवर्तनांक वाला मध्यम, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, दूसरे मध्यम की अपेक्षा प्रकाशित सघन। ओके, डिस्क्रिप्टिव में क्या बोला गया है तो वो देख लेते हैं। देखिए क्या बोला गया है, दो मध्यमों की तुलना करते समय अधिक अपवर्तनांक वाला मध्यम दूसरे अपेक्षा प्रकाशित सघन, दूसरे कम अपवर्तनांक वाला मध्यम प्रकाशित विरल माध्यम है। विरल माध्यम में प्रकाश की चाल सघन माध्यम की अपेक्षा अधिक होती है। ठीक है, अतः विरल माध्यम से सघन माध्यम में गमन करने वाले प्रकाश की विकिरण धीमी हो जाती है। ठीक है, तथा अभिलंब की ओर झुक जाती है। ठीक है, और जब ये सघन से विरल के माध्यम में गमन करता है तो इसकी चाल बढ़ जाती है तथा अभिलंब से दूर हट जाती है। ठीक है, ये तो किताबी भाषा था, अब मेरे भाषा में समझिए। जैसे कि आप लोग को पता होगा कि जैसे ये हो गया, ओके, यहाँ से प्रकाश आ रहा है तो आने की घटना को बोलते हैं आपतित किरण और जाने की घटना बोलते हैं परावर्तित किरण। ठीक है, तो कहने का अर्थ ये हो गया कि प्रकाश अगर सघन से, सघन मतलब हो गया जल, सघन से, और ये हो गया विरल, ये हो गया विरल, विरल मतलब हो गया हवा। ठीक है, विरल मतलब क्या हो गया, हवा। जब प्रकाश सघन से विरल में जाता है, ठीक है, तो ये क्या होता है, अभिलंब से, ये अभिलंब हो गया, ये अभिलंब हो गया। ठीक है, अभिलंब से जाके ऐसे दूर जाके झुकेगा। जब जल क्या हो गया, जल क्या हो गया, सघन हो गया।
जल तो सघन हो गया। जब प्रकाश सघन से विरल में जाएगा तो अभिलंब से दूर जाके झुकेगा, दूर जाके झुकेगा, ठीक है। लेकिन अगर यही घटना विरल से, यही घटना विरल से सघन में जाएगा, मतलब जल में जाएगा, तो अभिलंब की ओर ही झुक जाएगा, ठीक है। और एक बात जान लीजिएगा, जब विरल से सघन में जाता है प्रकाश, जब विरल से सघन में जाता है प्रकाश, तो ये सब जो घटना होती है, ये घटना को बोलते हैं अपवर्तनांक की घटना। क्या बोलते हैं? अपवर्तन की घटना, ठीक है। अपवर्तन की घटना अगर आपसे पूछेगा कि अपवर्तन की घटना कैसे हो सकती है, जब प्रकाश विरल से सघन में जाए तब, ठीक है। और जब प्रकाश सघन से विरल में जाएगा तब पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना होगा, ठीक है। जैसे कि हीरा का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना है, ओके। पानी में जो मछली होती है थोड़ा ऊपर उठाई देता है, ये किसके कारण होता है? तो ये होता है अपवर्तन के कारण, ठीक है। और वो हीरा का चमकना पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है, ओके। टेस्ट नंबर देखते हैं। सतलुज तथा काली नदी के मध्य कौन सा हिमालय है? ठीक है, तो ये हो जाते हैं कुमायूं हिमालय। कौन सी हिमालय हो जाते हैं? कुमायूं हिमालय हो जाते हैं। देखिए, सतलुज तथा काली नदी के मध्य हिमालय को कुमायूं हिमालय के नाम से जाना जाता है। नदी घाटी के आधार पर सिडनी बुआर्ड द्वारा पर्वतीय प्रदेशों का निम्न चार तरह से विभाजन किया गया था, ठीक है। वो 4 तरह के विभाजन कौन हो गया, तो देख लेते हैं। पंजाब हिमालय किन नदियों के बीच है? तो सिंधु और सतलज के बीच है। किलोमीटर में बोलेंगे तो किलोमीटर में 560 किलोमीटर हो जाएगा। कुमायूं हिमालय बोलेंगे तो कुमायूं हिमालय जो है सतलज और काली के बीच है। और नेपाल हिमालय बोलेंगे तो काली और त्रिस्ता के मध्य है। असम हिमालय बोलेंगे तो त्रिस्ता और दिहांग के मध्य नदियों के बीच है, ठीक है। तो ये तो हो गया, ये तो आप समझ गए। अब देखिए, अब मेरे माध्यम से समझिए कि सब क्वेश्चन को कैसे याद रखना है, ठीक है। जैसे कि ये हो गया हिमालय, देखिए बताते हैं, ये हो गया हिमालय, ठीक है। देखिए, ये हो गया हिमालय। हिमालय को नदियों के आधार पे बांटना है आपको, ठीक है, मतलब कि नदियों के आधार पे। तो नदी के आधार पे देखेंगे तो हिमालय से नदी जो निकलती है, कौन कौन नदी निकलती है, क्रम से अगर सजाने बोलेगा तो सिंधु, सतलज, काली, त्रिस्ता, दिहांग, ठीक है। सिंधु, सतलज, काली, त्रिस्ता, दिहांग, ये हो गया हिमालय, ठीक है। ये हो गया हिमालय। और नदी क्या है? सिंधु, देखिए ब्लू से करते हैं ताकि आप लोग के देखिए, ये हो गया सिंधु, सतलज, काली, त्रिस्ता, दिहांग, ठीक है। इस तरह से आप सजा सकते हैं। अब देखिए, अब आपको बीच में सजा देना है। बीच में क्या सजाना है? पकना। क्या सजाना है? पकना। बीच में दे दीजिए P, K, N, A, ऐसे तो कर सकते हैं। अब देखिए, सिंधु और सतलज के बीच पंजाब हिमालय, ठीक है। सतलज और काली के बीच कुमायूं हिमालय, ठीक है। और काली और त्रिस्ता के बीच नेपाल हिमालय, ठीक है। और त्रिस्ता और दिहांग के बीच असम हिमालय। इस तरह से आप याद रख सकते हैं, ओके। 24 नंबर देखते हैं। सरकार द्वारा अवरोधों अथवा प्रतिबंधों को हटाना क्या कहलाता है? तो उदारीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? तो उदारीकरण कहलाता है, ओके। देन अब थोड़ा सा देख लेते हैं उदारीकरण में डिफिनेशन क्या है। उदारीकरण जो है विभिन्न प्रतिबंधों को दूर करने, अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों को मुक्त करने की नीति, अर्थात अर्थव्यवस्था को विभिन्न प्रकार के नियंत्रणों संबंध में उदार होना। यह मुख्यतः उद्योग अन्य आर्थिक क्रियाओं पर सरकारी नियंत्रण को समाप्त करने या कम करने से संबंधित है, ओके। उदारीकरण। अब देख लेते हैं निजीकरण क्या है। देखिए, निजीकरण क्या होता है? निजीकरण सार्वजनिक क्षेत्र में पूंजी या प्रतिबंध या दोनों में निजी क्षेत्रों की भागीदारी बढ़ाना अथवा उन्हें निजी क्षेत्र में सौंप देना निजीकरण कहलाती है, ठीक है। अब देखिए, वैश्वीकरण क्या है? किसी अर्थव्यवस्था को विश्व अर्थव्यवस्था से जोड़ने की क्रिया को वैश्वीकरण कहा जाता है, ठीक है। अब जो है ये वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्योंकि 25 तक ही कराएंगे, उसके बाद फिर अगले वीडियो में कराएंगे। देखिए, 25 नंबर क्या बोला गया है? 1879 में फारसी में गिफ्ट टू मोनोथिस्ट किसने लिखी है?
जो लिखिए राजा राम मोहन राय, मतलब राम राय मोहन राय लिखा है। कौन लिखा है? राम मोहन राय ने लिखा है, ठीक है। 1879 में गिफ्ट टू मोनोथीस तुहफत उल मुबाहिद्दीन नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया? तो राजा राम मोहन राय के द्वारा ही लिखा गया था। यहाँ लिख दिया है मोहन राय के द्वारा, अब फंसिएगा नहीं, ओके। जैसे कि आप लोग जानते हैं हम 25 क्वेश्चन तक कर लिए। आप लोग जो है इसे कंटिन्यूटी बनाए रखिएगा और अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है, आपको याद हो जाएगा। और पीडीएफ की अगर बात बोलेंगे तो जिन भी व्यक्ति को पीडीएफ चाहिए तो इस नंबर से कांटेक्ट कर लीजिएगा। देखिए इस नंबर पे कांटेक्ट करिएगा, कांटेक्ट हम लिख देते हैं 8789666249। इस नंबर पे जब मैसेज करेंगे ना पीडीएफ के लिए तो आपको हम पीडीएफ सेंड कर देंगे, ओके। देन जो व्यक्ति मैसेज करते हैं तो हम पीडीएफ सेंड कर देंगे। और इस नंबर पे जो है व्हाट्सएप ग्रुप भी बनाए हैं बिहार दरोगा का, जो भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं आप और बोल देंगे ग्रुप में ज्वाइन करने के लिए तो ज्वाइन कर देंगे, ओके। चलिए ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।